क्या आप जानते हैं कि तूफानी समंदर में भी बड़े बड़े जहाज डूबते क्यों नहीं? जैसे ही लहरें उठती हैं, लगता है सब कुछ बहा कर ले जाएगी, लेकिन जहाज सुरक्षित रहते हैं। असल में इन जहाजों के नीचे भारी वजन होता है जो उन्हें संतुलित रखता है। सिर्फ इतना ही नहीं, इनका डिजाइन भी ऐसा है कि ऊंची लहरों से टकराते समय लहरों को चीरते हुए निकल जाता है। और सबसे बड़ी बात, जहाज पानी में इसलिए नहीं डूबते क्योंकि वे उतना ही पानी विस्थापित करते हैं जितना उनका खुद का वजन। इससे उन्हें एक ताकत मिलती है जो उन्हें ऊपर की ओर धकेलती है, और यही है उनका जादू। तो अगली बार जब आप समंदर में बड़े जहाज देखें, समझ जाइए कि ये सिर्फ साधारण जहाज नहीं, ये पानी के असली